खांसी में राहत के चमत्कारी घरेलू प्रयोग। शिवानंद आयुर्वेद में आपका पुनः स्वागत है। सर्दी के मौसम में खांसी सबको परेशान करती है। खांसी में राहत के लिए 4 सबसे ज्यादा असरदार नुस्खे हम आपके लिए लेकर आए हैं। आपकी आवश्यकता अनुसार इनमें से कोई एक काम में ले सकते हैं। पहला प्रयोग, आपको लेना है 2 ग्राम हल्दी का पाउडर, 5 ग्राम चीनी। एक कटोरी में 50 ग्राम पानी लेकर गर्म करें। इस गर्म पानी में हल्दी और चीनी मिलाकर छान लें। अब इस छाने हुए पानी को गरम गरम ही चाय की तरह पी जाएं। खांसी में तुरंत आराम मिलेगा। इस प्रयोग को दिन में 2 बार जरूर करें। दूसरा चमत्कारी प्रयोग, आपको लेना है 1 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच शहद। एक कटोरी में अदरक के रस को डालकर आग पर गर्म करें। इस गर्म रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर चाट लें और सुबह शाम इसका सेवन करें। 4 से 5 दिन में बलगम निकलकर खांसी में पूरा आराम मिल जाएगा। तीसरा चमत्कारिक प्रयोग, आपको लेना है 1 ग्राम सेंधा नमक और 100 ग्राम पानी। पानी को तवे पर डालकर गर्म करें। इसी में 1 ग्राम सेंधा नमक मिला दें। जब पानी 50 ग्राम शेष बच जाए तो इसे गिलास में डालकर गरम गरम ही चाय की तरह पी जाएं। बलगम वाली खांसी में तुरंत आराम मिलेगा। चौथा प्रयोग, अदरक के 4-5 टुकड़े चाकू से छोटे छोटे काटकर इन पर नमक छिड़क लें। अब इन टुकड़ों को तवे पर डालकर चम्मच से पलटते हुए गर्म करें। अब इनको तवे से उतारकर ठंडा करके एक टुकड़ा मुंह में जाड़ के नीचे डालकर चूसते रहें। इस प्रयोग से बार बार चलने वाली खुश्क खांसी में चमत्कारिक आराम मिलता है। यह नुस्खा हजारों रोगियों पर परखा हुआ है। दोस्तों, पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।